रोमी, प्रीति, विमला। जी मैम। कोई दिखाई नहीं दे रहा, सब लोग कहाँ हैं? साहब और बच्चे जानवी मैम साहब के साथ फैंटेसी पार्क गए हैं। फैंटेसी पार्क? बच्चों ने मेरे आने का बहुत इंतजार किया होगा ना? नहीं मैम साहब। वही तो, जायंट व्हील पर चक्कर खाने को मिले तो बच्चे मुझे क्या सारी दुनिया को भूल जाएंगे। पर साहब ने तो जरूर कहा होगा ना कि पहले काजल को आने दो फिर चलेंगे। हाँ, साहब ने तो कुछ नहीं कहा। चल हट, तेरे सामने ये सब बात करेंगे। बच्चों से कहा होगा, तूने सुना नहीं होगा। मैं तो वहीं खड़ी थी, साहब ने कुछ नहीं कहा। तो वहां क्यों खड़ी थी? घर में जो भी बातें होती है सुनना जरूरी है? हाँ, जाओ जाके अपने काम करो। काम कुछ नहीं करती और सुनती रहती है सब।